Assalamualaikum. पहले आप ये मेरे पड़ोस की एक वीडियो देखिए और उसके बाद फिर मैं आपसे बात करूंगा ये वीडियो है कराची की रोजाना की बुनियाद पर हर जगह ये सुन रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर क्लाइमेट चेंज की वजह से ये कुदरती आफत आ रही हैं. बोल मैं सिर्फ एक बात जानता हूं कि अल्लाह रब्बुल रबुज़त ने कुरने पाक में ये साफ़ फरमा दिया है और ये अल्लाह पाक के अल्फाज हैं किसी ऐरे की बात नहीं है ये अल्लाह पाक ने कुरान पाक में साफ़ फरमा दिया है कि मैं ज़ालिम नहीं हूँ तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये कुदरती आफात नहीं है और ना ही अल्लाह रबुजताल है ये इंसानी इंजीनरिंग है जिसकी बुनियाद मैं अब आपके सामने रख रहा हूँ हम जैसे तरक्की पजीर को ये कहा जाता है कि क्लाइमेट चेंज आपके लिए बड़ा खतरा है और इससे बचने के लिए आपको अरबों डॉलर्स के फंड्स चाहिए फिर ये पैसा ग्रीन क्लाइमेट फंड्स आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक से आना शुरू हो जाता है मगर साथ ही एक शर्त ये फंड देने वाले इदारे लगा देते हैं कि आपके अंदर क्योंकि इतनी एबिलिटी नहीं है आपके और आपके मुल्क के अंदर तो आपको हमसे ही इन प्रोजेक्ट्स को हेड करने के लिए अफराधी कवत चाहिए होगी यानी कंपनीज भी बाहर से आती हैं मुल्क कर्जों में डूब जाता है और टेक्नोलॉजी भी उनके अपने पास ही रहती है क्योंकि जिस वक्त मुल्क फंड्स ले लेता है इन तीनों इदारों से तो होता यह है कि उस गरीब मुल्क के जो पॉलिटिशियंस होते हैं या दूसरे भी मुकदरा जो होती है उस फंड्स का एक बड़ा हिस्सा वो खाने लग जाते हैं और बाकी कुछ ये सारी कंपनीज जो बाहर से आई हुई होती हैं वो उसको हेड करने के नाम पर कर लेती हैं तो टेक्नोलॉजी भी इनकी पैसा भी इनका और यहाँ की जो इली क्लास होती है इस गरीब मुल्क की वो इस पैसे को सीधा सीधा दूसरे मुल्क में ट्रांसफर कर देती है यानी वेस्ट में तो ये पैसा भी घूम के उन्हीं के पास चला जाता है तो ऊँट के मुँह में जीरे के बराबर ये फंड्स जो उस मुल्क के ऊपर लगता है सिर्फ इस क्लाइमेट चेंज के नाम पर उस गरीब मुल्क के जंगलात पानी वसाइल और ज़मीन पर भी इन्हीं लोगों का यानि वेस्ट का फिर डायरेक्ट कंट्रोल हो जाता है और डायरेक्ट कंट्रोल उसमें हासिल कर लिया जाता है दुनिया के इन तमाम गरीब मुल्कों को इनके अपने वसाइली ये कहकर हासिल करने से मना कर दिया जाता है कि आप अपने मुल्क की लकड़ी इस्तेमाल नहीं कर सकते या जंगलात की कटाई नहीं कर सकते मैं सिर्फ एक मिसाल दे रहा हूँ सिर्फ जंगलात के हवाले से मिसाल दे रहा हूँ मैं और फिर बाहर से ये दबाव आता है कि क्योंकि आपके मुल्क के जो दरख्त हैं ये दुनिया के लिए कार्बन को जज्ब कर रहे हैं अगर आपने हमारी बात नहीं मानी तो दुनिया का माहौल तबाह हो जाएगा और इसके लिए इन्होंने अल्फाज रखे हुए हैं क्लाइमेट क्रिमिनल्स के यानी वो मुल्क अगर दरख्त काटता है तो क्लाइमेट क्रिमिनल बन जाएगा इसी तरह हर शोबे के अंदर कुछ ना कुछ इस तरह के मामला इन्होंने अड़ा के रखे हैं ये मैंने सिर्फ एक जंगल की मिसाल दी है आप इसके अंदर तेल लगा लें आप इसके अंदर मादनियात लगा लें इसके अंदर मिनरल्स लगा लें क्लाइमेट क्रिमिनल्स डिक्लेयर कर दिया जाता है यूनाइटेड नेशन के अंडर में रहते हुए ये मुल्क अगर इनकी बात ना माने तो उसके बाद होता यह है कि उस मुल्क को बाहर से लकड़ी खरीदना पड़ती है सिर्फ ये लकड़ी ही नहीं होती है क्योंकि इसके साथ जुड़ी होती है उस जंगलात से जो जो चीज़ होती है जैसे तेल होता है खुराक होती है ये सब का सब इसको फिर बाहर से ख़रीदना पड़ता है और इसी वजह से वो मुल्क अपने ही वसाइल पर कम और बाहर के इंडस्ट्री पे ज़्यादा इहसार करने लगता है जिसके लिए उसको कर्जा आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक और ग्रीन क्लाइमेट फंड से लेना पड़ता है ये मोरल ब्लैक होती है जिस इकनॉमिक जुड़कर एक नया फेज़ बन चुकी है क्लाइमेट चेंज सिर्फ एक साइंसी हकीकत है कुदरती हकीकत नहीं है ये ये एक पॉलिसी टूल है जिसे आलमी ताकतें अपने मफाद के लिए इस्तेमाल कर रही हैं सोचें कि हमारे साथ क्या हो रहा है अगली वीडियो में एक और एंगल आपको मिलेगा उस वक्त तक आप अपने और अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा और इस वीडियो को आगे सोचते समझने वाले लोगों तक ज़रूर पहुँचाएँ ताकि दिमाग खुलना शुरू हो और पाकिस्तान तरक्की करे Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh